नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। ये हमारे पास गाड़ी आई थी ऑल्टो K10। गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था ट्रक के साथ। इसको हमने रिपेयर किया, इसके पीसेस कट करके नए पीसेस में इंस्टॉल किए, फ्लोर को रिपेयर किया और इसके नए पीस बिठाना शुरू कर दिए। ये हमारे पेंट का काम शुरू हो गया है। इसके बाद एयर बैग लगना शुरू हो गया गाड़ी में और ये फाइनल टच की तरफ गाड़ी हमारी बढ़ती हुई। गाड़ी को स्टार्ट कर दिया हमने और ये गाड़ी का कुछ इस तरह का लुक है। इस तरह का काम करवाने के लिए संपर्क करें नेक्स्ट जनरेशन ऑटोमोबाइल कोटली। धन्यवाद।